अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एम्बेसडर तरफ से मैं हूं मोहम्मद शौकत। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है TX प्राडो और इस गाड़ी का जो पूरा यूनिट है वो हमने रिप्लेस करना है। गाड़ी वाले ने इसमें एक ऐसी गलती की है जिसकी वजह से उनकी गाड़ी का पूरा यूनिट रिप्लेस हो रहा है। तो आज हम आपको बताएंगे कि उन्होंने क्या मिस्टेक की है जिससे आप बच सकें। तो अच्छा, अब हमारे पास जो ये गाड़ी आई है ना, इसका कंप्रेसर जो है बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। ठीक है, हमने इसका पूरा यूनिट रिप्लेस करना है। तो अच्छा, अब इसमें मसला क्यों आया ये कंप्रेसर और पूरा यूनिट रिप्लेस करने का? क्योंकि इनकी गाड़ी के अंदर जो अंदर एवापोरेटर लगा हुआ है वो लीक हो चुका था और ये बार बार गैस चार्ज करके इसको चलाते रहे हैं, जिसकी वजह से अब इनको पूरा यूनिट रिप्लेस करना पड़ रहा है। तो हमेशा जब भी आपकी गाड़ी का कहीं से भी लीकेज हो, आपने उसकी लीकेज ट्रेस कराने के बाद उसको उस पार्ट को रिप्लेस करें। रिप्लेस कराने के बाद आपने इसमें कंप्रेसर ऑयल ख़ास तौर पे ओरिजिनल चार्ज करना है। ओरिजिनल ऑयल ना चार्ज करने की वजह से क्या होता है कि आपके कंप्रेसर के ऊपर जो अंदर पिस्टन होते हैं उनके ऊपर इन्फेक्ट पड़ता है, उस हिसाब से उसको लुब्रिकेट नहीं मिलता, जिसकी वजह से कंप्रेसर के पिस्टन अंदर रगड़ खाना शुरू कर देते हैं और वो आवाज़ करना शुरू कर देते हैं और उसमें कार्बन बनाना शुरू कर देते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, हमारे पास ये गाड़ी आई है और इस गाड़ी का जो कंप्रेसर है ये आवाज़ कर रहा है। ठीक है, ये देखिए, ये आवाज़ आ रही है। इसके ऑफ करो, ऑन करो, ऑफ करो, ऑन करो। तो ये देखें फ्रेंड्स, ये जो है इसका भी कंप्रेसर आवाज़ कर रहा है। अभी जो है हम इसमें कंप्रेसर, कंडेंसर, कूलिंग कॉइल, डिस्चार्ज लाइन, सस्पेंशन बॉल, ये सारी चीज़ें हम रिप्लेस करेंगे। अच्छा, अब मैं आपको एक और चीज़ दिखा दूँ। हर गाड़ी के बोनट के ऊपर जो है एक स्टिकर लगा हुआ होता है कि इसके अंदर आपने कंप्रेसर ऑयल कौन सा चार्ज करना है, गैस कितनी डालनी है और गैस कौन सी डालनी है, सारी चीज़ें लिखी हुई होती है। और कंप्रेसर ऑयल ख़ास तौर पर जो है ना, आप देखा करें। अब जैसे कि ये हमारे पास गाड़ी है, ये देखें, अब इसके ऊपर सब कुछ लिखा हुआ है। ये देखें, 134A इसमें गैस लिखी हुई है, आपने ये गैस इसमें चार्ज करनी है। और इसके अंदर जो ऑयल है, ये ऑयल इसके अंदर लिखा हुआ है कि आपने ऑयल कौन सा डालना है, ND8 ऑयल, ये आपने चार्ज करना है। और गैस की क्वांटिटी भी लिखी हुई होती है कि इसके अंदर आपने गैस कितनी चार्ज करनी है, ये भी लिखा हुआ होता है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में क्या है कि आपको पता है कि वही मशीन वाला कॉन्सेप्ट तो है नहीं, हम तो ऐसे अंदाजे पे ही चार्ज होता है, बहुत कम लोगों के पास है। ज़्यादातर लोग जो आजकल डिजिटल जो तराजू कह लें एक किस्म के, जो वेट चेक करने वाला होता है, उससे लोग उससे के वेट की क्वांटिटी ऐड करके जो है ना, उससे भी गैस चार्ज करते हैं। ये भी बेहतर तरीका है। ठीक है, तो चले मैं अब इसको बाकी चीज़ें आपको चेक कराता हूँ अभी इसकी पूरी निकाल के। तो भाई ये देखिए, अभी हमारी गाड़ी का जो सामान आ चुका है। अच्छा, ये हमारा जो कंप्रेसर ख़राब हुआ है ये इसकी रेडिएटर की वजह से हुआ है। इसकी जो फिन्स जो हैं वो पूरी डैमेज हो गई हैं, जिसकी वजह से इंजन का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ता था और एसी का जो टेम्परेचर है वो हाई हो जाता था और कंप्रेसर जो है वो हीट अप होना शुरू हो जाता था। तो हमेशा अपनी गाड़ी का जो रेडिएटर होता है उसको ओके रखा करें और इंजन का टेम्परेचर ना बढ़ने दें। और अगर इंजन का टेम्परेचर बढ़ेगा, आपके एसी के ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट होगा और आपका कंप्रेसर जो है आहिस्ता आहिस्ता करके कमज़ोर होना शुरू हो जाएगा। जैसे कि अभी हमने इस गाड़ी का कंप्रेसर निकाला है, ये रहा। ठीक है, ये हमने कंप्रेसर निकाला। अब ये अंदर से ना पूरा कट गया, ये रगड़ खा गया, ये हीटअप हो गए। अब ये देखें, इसका प्रेशर ही नहीं है, बिल्कुल फ्री घूम रही है अब। सही है, ये देखें, ये थोड़ा सा जाम घूमना चाहिए। ये देखें, अब ये फ्री घूम रहा है। ठीक है, अच्छा, इसमें से जो हमने कंप्रेसर निकाला है ये 17 नंबर का कंप्रेसर है। ये देखें, ये 17 नंबर का कंप्रेसर है और इसमें जो ऑयल डलता है ये ND8 का ऑयल डलता है। और ये कंप्रेसर है, ये 17 नंबर का ऊंचा नक्का कंप्रेसर कहलाता है। ये जब कंप्रेसर चेंज करेंगे तो उसके साथ साथ लाजमी होता है इसका ये कंडेंसर रिप्लेस करना। ठीक है, ये देखें, ये इसका कंडेंसर भी पूरा मट्टी से भरा हुआ है। ये देखें, तो कहाँ से आपका एसी का टेम्परेचर लो होगा जब आपका कंडेंसर ही चौक होगा, इसमें रिजल्ट ही नहीं आएगा। तो अभी जो हमने सामान जो मंगाया है वो आपको दिखाते हैं। ये देखें, सबसे पहले हमने इसका ये कंप्रेसर मंगाया है, काबली कंप्रेसर है ये। ठीक है, ये 17 नंबर का कंप्रेसर है, काबली दाना है, ये इंजन का दाना है, ये काबली। ठीक है, ये हम इसका चेंज कर रहे हैं। और उसके साथ साथ जो है हमारा ये आ गया इसका कंडेंसर। ये देखें, इसके अंदर जो कंडेंसर हम लगा रहे हैं ये इसका जेन 1 ओरिजिनल कंडेंसर है, जो मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे कंपनी इसको इंस्टॉल करती है। ये वाला कंडेंसर इसका ओरिजिनल जेन 1 है प्राडो का ये। ठीक है, और जो कूलिंग कॉइल लगाया है वो भी हमने जेन 1 लगाया है।
तो चले अभी जो है हम आपको इंस्टॉल करके दिखाते हैं गाड़ी के अंदर। और एक और चीज़, आपकी गाड़ी के अंदर जो फ़ैन क्लच होता है उसको आपने लाजमी देखना है, उसके अंदर ऑयल लाजमी चेक कर लिया करें कि वो फ्री नहीं होना चाहिए, कि उससे सेक्शन जो है आपका फिर स्लो हो जाएगा अगर ऑयल नहीं होगा। तो उसको हमेशा जब भी कंप्रेसर डालें तो उसके क्लच का ऑयल लाजमी रखें। चलो हाँ, तो ये फ़ैन का क्लच होता है, इसके अंदर अभी हमने ऑयल डाला है। तो हमेशा जब भी आप अपनी गाड़ी में कंप्रेसर लगाएं तो उसके अंदर आपने ये ऑयल को लाजमी चेंज करना है। और ये फ़ैन जो है बहुत अहम होता है, इसने ही पूरी गाड़ी को चलाना होता है, इंजन के टेम्परेचर को लो करना होता है, एसी के टेम्परेचर को लो करना होता है। तो ये बहुत अहम चीज़ है, ये इसको लाजमी आपने जो है इसके क्लच का ऑयल डालना है इसका। हाँ, तो भाई अभी जो है हमारी गाड़ी पूरी कंप्लीट हो गई है और माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त इसी काम कर रहा है। तो ये देखें कंडेंसर हमारा लग गया है। इसमें जो कंडेंसर हमने लगाया है इसमें ओरिजिनल कंडेंसर लगाया है, ठीक है। और कंप्रेसर जो लगाया है हमने इसका अपना कंप्रेसर लगाया है 17 नंबर का, ऊँचे नक्के वाला। सही है, कंप्लीट पूरी जो है इसकी कंप्रेसर की आपको आवाज़ सुनाता हूँ इसकी जो हमने लगाया है। ये देखिए अभी एसी ऑन है, कोई आवाज़ नहीं है इसके अंदर, कोई भी आवाज़ नहीं है इसके अंदर, एसी ऑन है। एसी ऑफ कर, ऑन कर, ऑफ कर, ऑन कर, ऑफ कर, ऑन कर। तो ये है इसकी कूलिंग और इसकी परफॉर्मेंस कंप्रेसर की। ओरिजिनल ऑयल डालने से जो ना इसके कंप्रेसर की आवाज़ नहीं आती और कंप्रेसर अच्छा परफॉर्म करता है। हमेशा इनमें ओरिजिनल ऑयल डाला करें जो इसके अंदर ND8 का ऑयल होता है। हाँ, तो भाई ये देखें माशाल्लाह से कूलिंग ऐसी हो रही है, चिल्ड, अल्हम्दुलिल्लाह चिल्ड हो रही है। चिल्ड कूलिंग जिसे कहते हैं ना, वो हो रही है इसके अंदर। अब ये देखें माशाल्लाह से, अब ये मैंने एसी ऑन किया, अब ये टेम्परेचर मीटर मैंने भी रखा है। अब ये देखें टेम्परेचर ये जो ना आहिस्ता आहिस्ता नीचे जा रहा है। ये देखें बेहतरीन कूलिंग हो रही है, ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे डैशबोर्ड पे देखें, उसका पूरा डैशबोर्ड हमने इसका खुला हुआ था, ये देखें पूरा फिटिंग हो गया डैशबोर्ड, देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हमने जो है इसका सिर्फ यहाँ से पिलर खोले हैं साइडों से और पूरा डैशबोर्ड जो है आगे आ गया था। इसका स्टीयरिंग नीचे कर देंगे तो इसका पूरा डैशबोर्ड आगे आ जाएगा, नीचे से कॉइल निकल जाएगा इसका। सही है। हाँ, तो ये देखें फ्रेंड्स, अभी जो है टेम्परेचर चेक करें आप, ये देखें माशाल्लाह से। खड़ी गाड़ी में कोई रेस नहीं दी हुई हमने, कोई रेस नहीं है। खड़ी गाड़ी में बेहतरीन एसी काम कर रहा है। ये देखिए ये टेम्परेचर है, सारी ग्रिलों में यही टेम्परेचर है। ये देखें सब में यही टेम्परेचर आ रहा है। अब आपको साइड वाली में चेक कराता हूँ, ये देखें साइड वाली में भी वही है। हमारी गाड़ी कोई उसने 19-20 बनाई है और उस खुशी में जो है VIP काम किया हमने, अजरक बनाई है, जो है बड़ी मेहरबानी। VIP चलो कराची शुक्रिया। में आके ऐसी कैसा है उस्ताद, कूलिंग कैसी है? VIP VIP हो गई है। खड़ी गाड़ी में कोई आवाज़ है अभी कंप्रेसर में? VIP। सही है ना? ओके। चलो अभी आवाज़ चेक कराते हैं इनको। चलो शुक्रिया यार, मेहरबानी।